देखिए ये L1 L2 L2 L3 इम्बैलेंस जा रहा है, मिड थोरेकिक, सर्वाइकल थोड़ा सा। रिलैक्स करेंगे, इस तरफ घुमाएंगे गर्दन, इधर घुमाएंगे, रिलैक्स करेंगे, इस तरफ घुमाएंगे, इधर घुमाएंगे। देखिए ये घूम रहा है इजी, ठीक है, ये रेस्ट्रिक्टेड है इस तरफ वाला, इधर अटक रहा है। रिलैक्स करेंगे, यूज़ करेंगे बिल्कुल फ्री।